हमारे परिवार में यही आया हमारा नया मेंबर। और एक वो है और एक ये आया नया मेंबरशिप हमारा। ये इसकी पूजा हो रही है नए मेंबरशिप की। ये देखिए सिस्टर माता जी का छाप पड़ा है। जय भगवान। और ये देखिए पूजा हो रही है। इतने सारे कार हमारे घर पर, हम लोग बहुत चाहते हैं। तो गाइस, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टॉक में। बाय।